हेलो गाइस, तो कैसे हैं सभी लोग। आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। आज मैं बनाने जा रहा हूँ बूंदी का रायता। मैंने बूंदी को 2 मिनट के लिए भिगो दिया है, फिर दही के अंदर सारे मसाले को ऐड कर दिया है। सारे मसाले को ऐड करने के बाद हम इसके अंदर बूंदी ऐड करेंगे। फिर एक पैन लेंगे, पैन के अंदर जीरा, राई और मिर्ची और कड़ी पत्ते का झोंक लगा देंगे। फिर इसको हम रायते के अंदर डाल देंगे और हरे धनिया को भी नहीं छोड़ेंगे, उसको भी इसके अंदर डाल देंगे। वीडियो ज़रा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और ये रेसिपी एक बार ट्राई ज़रूर करना।